इधर देखो, बताओ कहाँ पर है। अभी कहाँ जा रहे हैं हम बोट में जा रहे हैं। हाँ, इनमें तो इन्हीं में तो बैठ सकते हैं। ये ब्लैक टैक्सी है। अच्छा, ये टैक्सी है। देखिए ना, RTA का लिखा हुआ है ना, रोड ट्रांसपोर्ट। ये गवर्नमेंट की है, घूम के आ जाएगी। गवर्नमेंट की टैक्सी है। स्लो डाउन क्यों हो गई है? बस उसका स्टेशन आ गया। यहाँ पे उतर गए। अच्छा, चलते हैं उसका बैठ। अब हम उस स्पॉट में जा रहे हैं। अब हम उस स्पॉट में जा रहे हैं। हाँ, इधर खड़े हो जाओ। मुझे जाना
नीरज गिर जाओगे सीधे से बैठो ये 2 मिनट का प्यार मजा आएगा, मजा आएगा, बहुत मजा आएगा। पास में ले चला है, ऐसा नहीं, उसमें बहुत डर लगता है। नहीं नहीं, रस्सी बना है। ये असल में इतने अच्छे कैमरेज नहीं है कि ये सब चीज़ें जो हमें आंखों से नज़र आ रहा है ना, इनमें ऐसा रिकॉर्ड नहीं होता। ठीक है यार, बस इतना सा। भी थोड़ी ये तो मज़ा नहीं है। मैं समझ रहा था जो कहीं आगे जब चले मजा आने लगा कैसे वीडियो उसके बाद जंप। बहुत ज़्यादा